हे गाइस, टुडे इज़ डे 10 ऑफ माय हेल्दी ईटिंग चैलेंज। मैं रोज़ सेम चीज़ कर कर के थोड़ा बोर तो हो गई हूँ, पर मुझे पता है कि इसका रिज़ल्ट अच्छा होगा, तो इसलिए मैं मोटिवेटेड रहती हूँ कि मैं रोज़ हेल्दी खाऊँ और ट्राई करती हूँ कि मैं अपनी मील चेंज करती रहूँ, जिससे आपको भी देखने में इंटरेस्ट आए। सो इफ़ यू लाइक माय वीडियोज़, प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ ग्रेट डे।